कोई गजल सुनाकर क्या करना, यूं बात बढ़ाकर क्या करना। अजी कोई गजल सुनाकर क्या करना, कोई बात बढ़ाकर क्या करना। तुम मेरे थे और मेरे ही हो, कि तुम मेरे थे मेरे ही हो, ये दुनिया को बताकर क्या करना। तुम साथ निभाओ चाहत से, कि तुम साथ निभाओ चाहत से, कोई रस्म निभाकर क्या करना। और तुम खफा भी अच्छे लगते हो, कि तुम खफा भी अच्छे लगते हो, फिर तुमको मना कर क्या करना, तुमको मना कर क्या करना। अनीस जी, ये शायरी आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा।